तब्दीली से ए बैठ बैठ के ये तो उनको दिखाना कि भाई ये उनको अंदर आते होंगे थोड़ा जिसको उधर से चली ना गाड़ी खड़ी है। चला के देखा बारिश के बाद अब तू बोलता जाए इसमें रिकॉर्डिंग हो रही है। तब्दीली आ गई है इधर बारिश के बाद। अब्ताबाद की जो हालत है, ये हमारी जो गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट देख सकती है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने हमारे सूबे के लिए क्या किया है। ये अब आप हालत देख सकते हैं, इधर बंदा चले तो वो सीधा नाले में चला जाए, डूब सकता है, लोगों की जान को ख़तरा है। तो वाकई तब्दीली आ चुकी है और ये हमारे हुक्मरानों को चाहिए कि कम अज़ कम इतना करें कि अब्ताबाद का जो सेवरेज सिस्टम है उसको ठीक कर लें, ताकि लोगों को इतनी परेशानी ना उठानी पड़े। ये भी आप सब लोग देख रहे हैं कि गाड़ियाँ भी नहीं गुजर सकती इधर से, तो आवाम कैसे गुजरे। लोग सारे साइडों पे खड़े हैं, दुकानों की साइडों पे खड़े हैं, लोग सब दुकानों की साइडों पे खड़े हैं, अपने घरों को नहीं पहुंच पा रहे। तो ये देखिए, ये लोग किस तरह पानी के अंदर से गुजर के जा रहे हैं, जो किसी भी ख़तरा जो है, किसी किस्म का भी जो ख़तरा है इनके ऊपर लाइक हो सकता है। अब ये गाड़ी देके रुक गई है इधर पानी में। ये हमारे अब्ताबाद की हालत है, आप देख सकते हैं। अब ये बंदे किस तरह गाड़ी से उतर रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। ये ट्रैफिक भी रुक गई है, सारी रोड ब्लॉक हो गए, सारे रोड जाम हो गए। ये बंदों को देखें किस तरह जा रहे हैं। ये अब्ताबाद जो है, अब्ताबाद लिंक रोड की हालत है। बाकी रोड्स को भी आप देख सकते हैं, लेकिन अभी बाकी रोड्स तक जाने की फुर्सत किस में है कि कौन इस जो है इस सैलाब से गुजर के बाकी रोड्स पर जाए। और एक ज़बरदस्त किस्म का आप सैलाब देख सकते हैं अब्ताबाद के अंदर। ये हमारा KP के है। ये मुतलका इदारों की कारकर्दगी पे सवालिया निशान है, जो आज 2-3 साल से अब्ताबाद में बड़े बड़े प्रोजेक्ट लेकर बैठे हुए हैं और अभी तक इनको हल करने में उनका दम नहीं। ये देखें जी, गाड़ी रुकी बिल्कुल, लोग सवारियां धिक्का लगा कर इनको लेकर जा रहे हैं। ये देखिए, क्या हालत बन गई है अब्ताबाद। ये नाले देखें आपको, नजर नहीं आए। बंद कर दे, बस बंद कर दो।